आज बैगन के पौधे को फिर से एक नई जिंदगी दिया। तो ये है हमारा बैगन का प्लांट जिसने खूब फ्रूटिंग दिया है, लेकिन अब इसकी ग्रोथ रुक गया है, पौधे में फ्लावरिंग फ्रूटिंग रुक गया है, पौधे में इंसेक्ट लग गया है, मिली बग्स बहुत ज्यादा लगा हुआ है पौधे में। एंड सबसे इम्पोर्टेंट, प्लांट के पत्ते का जो कलर है वो भी फेड हो रहा है, लंबे लंबे ब्रांचेस हो रहा है। ऐसे में क्या किया जाए? तो ऑलमोस्ट ये 6 महीना पुराना प्लांट है। बैगन और मिर्ची ये दोनों प्लांट में आप इस काम को कर सकते हो। अगर ऐसा कुछ सिम्टम दिखता है तो सबसे पहला काम है वो है कटाई छटाई करना। तो